चंपा अब देखो मेरा कमाल कैसे एक बार में सब मोमबत्ती बुझाता हूँ, देखा? चलो जल्दी अब दूसरा टास्क बताओ। मेरा दूसरा टास्क ये है, तुझे एक ही चांस में इन सब गोलों को एक बार में गोल करना है। चल अब जल्दी करके दिखा। यार बाबू भैया बहुत परेशानी में लग रहे हैं, हमें कुछ करना पड़ेगा। अब तो बहुत उड़ रहा था, अब करके दिखा ना क्या हुआ। यार रहना मेरे चिंकू मिंकू दोस्तों। चंपा वो देखो वो कौन है, जल्दी जल्दी करो यार, ये चुड़ैल की बच्ची देख लेगी। अबे साले तूने ये कैसे कर दिया? पार्ट 2 देखने के लिए अपने दोस्त का नाम कमेंट में बताओ।